Hello, I'm Romila. Welcome back to Word Bar Made Easy. In today's session, we'll learn how to talk about doctors. Before we begin, if you haven't subscribed to our channel, please do so and hit the notification bell. You can also join our Telegram channel and group. So here's a preview. You'll be learning these 9 words today. These words are used to describe various medical specialists or doctors. So let's take a quick look. First, we have gynecologist, obstetrician, pediatrician, dermatologist, ophthalmologist, orthopedist, cardiologist, neurologist, and psychiatrist. So I've made a table here for you to understand which doctor specializes in which field. So first is gynecologist. Gynecologist is a doctor who specializes in female ailments. Female reproductive system se related jo bhi problems ho, disorders ho, usme specialize karta hai gynecologist. Next is obstetrician. Obstetrician is a doctor who specializes in pregnancy and childbirth. This doctor delivers babies. Okay? So normally, OBGYN aapne suna hoga. OBGYN. It's a common term for obstetrician and gynecologist. So a lot of times, bahut sare gynecologists hote hai, jinhone obstetrics mein bhi specialization kiya hota hai. So they have specialized in female reproductive system as well as pregnancy and childbirth. So, in doctors ko hum OBGYN bolte hain. Okay? Next is pediatrician. Pediatrician chote bachcho ka doctor hota hai. Children and related diseases. Ye unka specialization hai. Dermatologist is a skin specialist. Skin ka doctor, pimples ho, rashes ho, itching ho, allergy ho. So, you will go to a dermatologist. Ophthalmologist, aankho ka doctor hai. Eye specialist. Orthopedist, bones, skeleton, spine, okay, jono se related, knee pain, joint pain, agar ye sab ho, to you will go to an orthopedist. Cardiologist, specializes in heart and related disorders, heart se related kuch ho, to you will go to a cardiologist. Neurologist, brain, spinal cord, nervous system, okay, brain se related agar kuch ho, spinal cord, nervous system se related kuch takleef ho, to you will go to a neurologist. And last we have psychiatrist, mental and emotional disorders, ye inka specialization hai, mental emotional problem kuch ho, to you will go to a psychiatrist. Now let's understand the origins of these words and let's learn some related words as well. So first we have gynecologist. Gynecologist comes from Greek, gyn plus logy. Gyn aapko pata hai, we have already done this in the previous session. Gyn ka matlab hota hai woman in Greek. And logy matlab study, study ya science, so study of women. So gynecologist specializes in the female reproductive system. This field is called gynecology and the adjective is gynecological, gynecological disorders. Okay. Next is obstetrician. Obstetrician comes from Latin obstetrics. Obstetrics ka matlab hai midwife. Midwife kaun hoti hai? Midwife is a woman or a nurse who specializes in assisting women during childbirth. So, ye jo midwife hoti hai, wo aurton ko help karti hai during giving birth. Okay? Inko midwife bolte hai. And ishyan, ishyan is a suffix. Ye jo ishyan hai, suffix is jo word ke end mein aata hai. Okay? Suffix. Suffix aur prefix samajhte ho? प्रीफिक्स वर्ड के पहले आता है, ओके, प्री मतलब पहले, सो वर्ड के स्टार्ट में जो आता है उसको प्रीफिक्स बोलते हैं, एंड सफिक्स कम्स इन द एंड, सो ये जो इशियन है, दिस इज द सफिक्स, और इशियन का मतलब होता है एक्सपर्ट, एक्सपर्ट इन दैट फील्ड, जैसे म्यूजिशियन, इलेक्ट्रिशियन, तो म्यूजिशियन इज एन एक्सपर्ट इन म्यूजिक, ओके, तो इशियन मतलब एक्सपर्ट, द फील्ड इज कॉल्ड ऑब्स्टेट्रिक्स, एंड द एडजेक्टिव इज ऑब्स्टेट्रिक, ओके. A doctor who specializes in pregnancy and childbirth. Next is pediatrician, chote bachcho ka doctor. Okay, it comes from Greek pedos plus iatria. Pedos ka matlab hai child, chote bachche, and iatria ka matlab hai medical healing. Okay, healing of children. The field is called pediatrics, and the adjective is pediatric. Okay. इसी से रिलेटेड है जेरियाट्रिशन. जेरियाट्रिशन कौन है? जैसे पीडियाट्रिशन छोटे बच्चों का डॉक्टर है, वैसे ही जेरियाट्रिशन बूढ़े लोगों का डॉक्टर है.
जेरास का मतलब है ओल्ड एज, जेरास इन ग्रीक मीन्स ओल्ड एज, एंड आयाट्रिया मतलब मेडिकल हीलिंग. तो जेरियाट्रिशियन कौन है? समवन हु स्पेशलाइजेस इन हेल्थ एंड केयर ऑफ एल्डरली पीपल. ओके, नाउ पेडोस का मतलब है चाइल्ड. इसी से कुछ वर्ड्स डिराइव हुए हैं जैसे पेडागॉजी एंड पेडागॉग. ओके, नाउ दीज वर्ड्स आर अ कॉम्बिनेशन ऑफ पेडोस, पेडोस मतलब चाइल्ड, एंड अगोगोस, अगोगोस का मतलब है लीडर. ओके, सो अ लीडर ऑफ चिल्ड्रन. सो अ पेडागॉग इज अ टीचर और अ लीडर ऑफ चिल्ड्रन, एंड पेडागॉजी इज द मेथड और प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग. सो टीचिंग का जो अप्रोच होता है, जो प्रिंसिपल्स होते हैं, जो मेथड होता है, उसको पेडागॉजी बोलते हैं. सो टीचिंग चिल्ड्रन. अगोगोस से भी एक वर्ड डिराइव हुआ है, अगोगोस मतलब लीडर. इसको अगर हम डेमोस के साथ जोड़ दें, डेमोस प्लस अगोगोस, डेमोस का मतलब है पीपल, अगोगोस इज लीडर, सो अ लीडर ऑफ पीपल. ओके, लेकिन इसका बहुत स्पेसिफिक मीनिंग होता है. हु इज अ डेमोगोग? अ डेमोगोग इज नॉट जस्ट अ लीडर और अ पॉलिटिशियन. अ डेमोगोग इज अ लीडर हु यूजेस हिज पॉलिटिकल पावर्स फॉर हिज ओन सेल्फिश गेन्स. सो अ लीडर और अ पॉलिटिशियन हु हैज करप्ट इंटरेस्ट, हु हैज सेल्फिश इंटरेस्ट और इविल इंटेंशंस, अ करप्ट लीडर, उसको हम बोलेंगे डेमोगोग. जैसे हिटलर है, मुसोलिनी है, दीज आर सम क्लासिक एग्जाम्पल्स ऑफ अ डेमोगोग. सो वॉट दीज लीडर्स डू इज दे बेसिकली स्प्रेड हेट्रेड अमंग पीपल, दे स्प्रेड डिसकंटेंट अमंग पीपल फॉर देयर ओन सेल्फिश इंटरेस्ट. लोगों को भड़काने का काम करते हैं, तो इनको बोलते हैं डेमोगोग. ओके, नेक्स्ट इज डर्मेटोलॉजिस्ट. डर्मेटोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम ग्रीक डर्मा, डर्मा का मतलब है स्किन. ओके, द फील्ड इज कॉल्ड डर्मेटोलॉजी, एडजेक्टिव डर्मेटोलॉजिकल. ओके, स्किन से रिलेटेड जो भी हो तो उस प्रॉब्लम्स को लेकर आप जाएंगे डर्मेटोलॉजिस्ट के पास. ओके, नाउ डर्मा स्किन से रिलेटेड कुछ वर्ड्स डिराइव हुए हैं जैसे एपिडर्मिस. एपिडर्मिस का मतलब है आउटर लेयर ऑफ स्किन, ये जो आउटर लेयर है स्किन का उसको एपिडर्मिस बोलते हैं. हाइपोडर्मिस बॉटम लेयर, अंदर का जो लेयर है उसको हाइपोडर्मिस बोलते हैं. डर्माटाइटिस स्किन इरिटेशन, इन्फ्लेमेशन, इन्फेक्शन, इन चीज़ों को लेकर ये जनरल टर्म है डर्माटाइटिस. इन्फ्लेमेशन का मतलब अगर कुछ खुजली हो, रेडनेस हो और स्वेलिंग हो तो उसको इन्फ्लेमेशन बोलते हैं. सो ऐसे जो परेशानी होती है, इरिटेशन, इन्फ्लेमेशन, इन्फेक्शन, इसके लिए एक जनरल वर्ड है डर्माटाइटिस. टैक्सीडर्मिस्ट अ पर्सन हु माउंट्स, अ पर्सन हु प्रिपेयर स्टफ्स एंड माउंट्स द स्किन्स ऑफ एनिमल्स, इसको बोलते हैं टैक्सीडर्मी. आपने मूवीज में या किसी पिक्चर्स में देखा होगा. ये बेसिकली एक एनिमल आफ्टर इट्स डेड उसका स्किन निकाला जाता है, द स्किन इज रिमूव एंड यूजिंग केमिकल्स, यूजिंग क्ले द स्किन इज प्रिजर्व्ड और उसको स्टफ किया जाता है, एंड देन इट इज मेड टू लुक लाइक इट्स अलाइव. ओके, इट्स मेड टू लुक लाइफ लाइक. इसको, इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं टैक्सीडर्मी, एंड जो ये करता है, जो ये परफॉर्म करता है, उसको बोलते हैं हम टैक्सीडर्मिस्ट. सो इफ़ यू एवर बिन टू अ म्यूजियम, जहाँ पे म्यूजियम्स में एनिमल्स का जो सेक्शन होता है वहाँ ये एनिमल्स के मॉडल्स रखे हुए होते हैं, तो वो ज़्यादा करके टैक्सीडर्मी ही होता है. ओके, जो स्किन है, द स्किन इज फ्रॉम अ रियल एनिमल एंड इट इज प्रिजर्व्ड यूजिंग केमिकल्स, इसको बोलते हैं हम टैक्सीडर्मी. नेक्स्ट इज पैकीडर्म. पैकीडर्म इज व्हाट? अ थिक स्किन्ड मैमल. ओके, अ थिक स्किन एनिमल जैसे एलिफेंट है, राइनोसोरस है, हिप्पोपोटामस है, जिन एनिमल्स की स्किन बहुत थिक होती है इनको हम पैकीडर्म बोलते हैं. ओके, नोट द प्रोनंसिएशन हियर, पैकीडर्म. नेक्स्ट ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है इसका ये प्रोनंसिएशन. देखो ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट नहीं होता, ऑप नहीं होता, ऑफ बोलते. ओके, ये ओ पी एच है, राइट? तो इसे प्रोनंस कैसे करते हैं? ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट, ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट. ओके, आंखों का डॉक्टर है. डिराइव फ्रॉम ग्रीक ऑप्थैल्मोस, ऑप्थैल्मोस का मतलब है आई, आंख, एंड द स्पेशलाइजेशन इज कॉल्ड ऑप्थैल्मोलॉजी. एडजेक्टिव इज ऑप्थैल्मोलॉजिकल. ओके, नाउ ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट को पहले ओक्यूलिस्ट बोलते थे.
पुराना टाइटल है, अर्लियर टाइटल है, पुराने दिनों में ओक्यूलिस्ट भी बोलते हैं, बोलते थे, राइट। ओक्यूलिस्ट का मतलब है आई इन लैटिन, ओके। ओक्यूलिस्ट से भी कुछ वर्ड्स डिराइव हुए हैं, जैसे ओक्यूलर, ओक्यूलर इज एन एडजेक्टिव दैट रेफर्स टू द आई, आंखों से रिलेटेड कुछ हो तो उसको ओक्यूलर बोलते हैं, रिलेटेड टू द आई। मोनोकल, अ लेंस फॉर वन आई, जैसे पुराने जमाने में ज़्यादा करके पुरानी फिल्मों में आपने देखा होगा, ये जो लेंस है इसको मोनोकल बोलते हैं, सिंगल लेंस होती है फॉर वन आई, ठीक है। बाइनोक्यूलर्स तो पता है आपको, फील्ड ग्लासेस, ये है बाइनोक्यूलर्स। एंड इनोक्यूलेट मतलब टू वैक्सीनेट और इम्यूनाइज, जैसे कोविड का वैक्सीन है तो इफ द पॉपुलेशन इज वैक्सीनेटेड तो न्यूज़ में क्या बोलेंगे, 50% ऑफ द पॉपुलेशन इज इनोक्यूलेटेड, मतलब 50% लोगों ने वैक्सीन लिया है, 50% ऑफ द पीपल हैव बिन इम्यूनाइज अगेंस्ट द वायरस, ठीक है। तो ये सब वर्ड्स ओक्यूलिस्ट से डिराइव हुए हैं। नेक्स्ट इज ऑप्टोमेट्रिस्ट। ना ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट से ही रिलेटेड है दो टर्म्स, ऑप्टोमेट्रिस्ट एंड ऑप्टिशियन। तो फर्स्ट लेट्स टेक अ लुक एट ऑप्टोमेट्रिस्ट। ऑप्टोमेट्रिस्ट ग्रीक से आया है, ऑप्टिकोस मतलब विजन, ओके, नज़र, दृष्टि, एंड मेट्रॉन, मेट्रॉन मतलब मेजरमेंट, टू मेजर विजन, ओके। सो ऑप्टोमेट्रिस्ट का काम क्या है, मेजर्स विजन, टेस्ट्स फॉर ग्लॉकोमा, प्रिस्क्राइब्स एंड फिट्स ग्लासेस। सो अगर आप कभी आई डॉक्टर के पास गए हो तो यू विल सी कि आप डायरेक्टली डॉक्टर के पास नहीं जाते, पहले आपको एक रूम में लेके जाते हैं, वहाँ पे समवन विल टेस्ट योर विजन, प्रिलिमिनरी टेस्टिंग करते हैं, मशीन होता है, दे विल टेल यू प्लेस योर चिन हियर एंड देन वो लोग आपका दे टेस्ट योर आई, या एक दूसरी मशीन होती है वहाँ पे आल्सो यू आर सपोज टू प्लेस योर चिन एंड वो मशीन में से देयर इज अ पफ ऑफ एयर दैट कम्स आउट, सो दैट मशीन टेस्ट योर आई प्रेशर, आई प्रेशर चेक करता है एंड दैट टेस्ट हेल्प्स देम टू नो वेदर द पेशेंट हैज ग्लॉकोमा और नो, ओके, इट्स एन आई कंडीशन, इट्स अ डिसऑर्डर। तो ऑप्टोमेट्रिस्ट ये सब चेकिंग करता है एंड द ऑप्टोमेट्रिस्ट कैन ऑल्सो प्रिस्क्राइब ग्लासेस, वो आपको ग्लासेस नंबर लिख के दे सकता है एंड दे विल फिट यू फॉर ग्लासेस, वो आपकी मेजरमेंट लेता है सो द चश्मा विल फिट यू प्रॉपरली। तो ये सब फंक्शंस परफॉर्म करता है ऑप्टोमेट्रिस्ट, बट वेरी इंपॉर्टेंट टू नो दैट ऑप्टोमेट्रिस्ट इज नॉट अ डॉक्टर, ओके, ऑप्टोमेट्रिस्ट ये डॉक्टर नहीं है, ओके। नेक्स्ट इज ऑप्टिशियन, ऐसे ही आईज से रिलेटेड है अगेन, ग्रीक ऑप्टिकोस, ऑप्टिकोस से आया है, ऑप्टिकोस का मतलब विजन। ऑप्टिशियन इज समवन हु फिल्स प्रिस्क्रिप्शन, ओके, आप पहले डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेगा कि अरे आपका नंबर बढ़ गया या आपको चश्मा लग गया है, द डॉक्टर विल राइट द प्रिस्क्रिप्शन, वो प्रिस्क्रिप्शन लेके यू विल गो टू द ऑप्टिशियन, जैसे एक शॉप होता है वहाँ पे बहुत सारे फ्रेम्स ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, यू कैन बाय अ फ्रेम, राइट, यू कैन बाय कॉन्टैक्ट लेंसेज। ऑप्टिशियन आपका प्रिस्क्रिप्शन चेक करेगा, सब नोट कर लेगा, ही विल शो यू द फ्रेम्स, यू चूज द फ्रेम एंड देन द ऑप्टिशियन विल टेल यू कि आपको दो तीन दिन में आपका चश्मा बन के रेडी हो जाएगा। सो दिस पर्सन इज द ऑप्टिशियन, अगेन नॉट अ डॉक्टर, ओके, ये भी डॉक्टर नहीं है। ऑप्थैल्मोलॉजिस्ट इज अ डॉक्टर, ऑप्टोमेट्रिस्ट एंड ऑप्टिशियन आईज से ही रिलेटेड है लेकिन दे आर नॉट डॉक्टर्स, ओके, आई होप दिस इज क्लियर। नाउ वी हैव मैच द फॉलोइंग, पॉज द वीडियो, टेक अ लुक एट ऑल दीज वर्ड्स एंड यू आर सपोज टू मैच देम विद द ऑप्शंस गिवन हियर, पॉज द वीडियो, नोट योर आंसर्स एंड देन चेक योर आंसर्स। सो आई होप यू हैव मार्क्ड योर आंसर्स, नाउ लेट्स चेक योर आंसर्स। गायनेकोलॉजी, गायनेकोलॉजी का आंसर है एफ, स्पेशलिस्ट, स्पेशलिटी डीलिंग विद वुमेन्स डिजीजेस, औरतों को लेकर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के जो प्रॉब्लम्स है उनका स्पेशलाइजेशन है गायनेकोलॉजी। ऑब्स्टेट्रिक्स इज सी, स्पेशलिटी डीलिंग विद डिलीवरी ऑफ इन्फेंट्स, प्रेगनेंसी एंड चाइल्ड बर्थ। पीडियाट्रिक्स इज जी, स्पेशलिटी डीलिंग विद चिल्ड्रंस डिसीजेस। जेरियाट्रिक्स इज बी, एल्डरली पीपल, मेडिकल प्रॉब्लम्स ऑफ द एल्डरली। पेडागॉजी इज ए, प्रिंसिपल्स और मेथड्स ऑफ टीचिंग, अप्रोच ऑफ टीचिंग। डेमोगॉगरी, स्टरिंग अप डिसकंटेंट अमंग द मासेस, ओके, भड़काना, लोगों को भड़काना, टू स्प्रेड, टू क्रिएट हेट्रेड, टू
spread hate, discontent among the masses. Dermatology is E, treatment of skin diseases. And taxidermy is stuffing of skins of animals. So I hope you've noted your mistakes. Agar kuch mistakes ho, to go back, watch the video again and note where you made a mistake and make the corrections. Aur kuch match the following yahan pe. Again, pause the video, mark your answers. So let's see, hypodermic is B, under the skin, skin ke andar ka layer hai. Epidermis is E, outer layer, bahar ka layer hai. Pachyderm is D, elephant, rhinoceros, hippopotamus, these are examples of pachyderm. Dermatitis, inflammation or irritation of the skin. Ophthalmologist is eye doctor. Optometrist is one who measures vision, okay, opticos plus metron. And monocle is a one lens eyeglass. Let's move on now. Orthopedist kaun hai? Someone who specializes in bones, joints, okay? Haddiyon se related, joints, jodo se related, kuch pareshani ho, to you will go to an orthopedist. Orthopedist comes from Greek orthos plus pedos. Orthos ka matlab hai straight, correct, okay? Pedos matlab child. So etymologically agar dekho, to the literal meaning is straightening of children. Lekin aapko literal meaning nahi lena hai. Orthopedist sirf bachcho ko treat nahi karta hai. Orthopedist treats everyone. Okay, so don't take the literal meaning here. Sirf this is how the word was derived. Okay, so straightening of spine. Ye specialization hai. Orthopedics bolte hai is field ko. And the adjective is orthopedic. Jaise bolte hai orthopedic surgeon. Okay. इसी से related है orthodontist. Okay. Orthos और odontos. Orthos का मतलब है straight. Odontos का मतलब है tooth, दांत. Okay. Straightening of teeth. तो if your teeth are misaligned. Okay. टेढ़े हो अगर आपके दांत, तो आप orthodontist के पास जाओगे, right? And then they will fit you with braces. Braces लगा देंगे आपको. That you have to wear for some period of time. Uske baad your teeth will be straighter. It will be aligned. Okay. So is field ko orthodontics bolte hai. And the adjective is orthodontic. Next is cardiologist. Cardiologist, heart ka doctor. Greek, cardia. Cardia matlab heart. Field ko bolte hai cardiology. And the adjective is cardiological. Okay. Heart ka doctor. कार्डिया से कुछ वर्ड्स डिराइव हुए हैं, जैसे कार्डियक. कार्डियक का मतलब है कंडीशन रिलेटेड टू माल फंक्शनिंग ऑफ द हार्ट. माल फंक्शनिंग मतलब कुछ फंक्शनिंग में कुछ गड़बड़ है, कुछ प्रॉब्लम है, या द हार्ट स्टॉप्ड फंक्शनिंग. जैसे बोलते हैं कार्डियक अरेस्ट, द पेशेंट डाइड ऑफ कार्डियक अरेस्ट, मतलब उसके हार्ट के फंक्शन में कुछ प्रॉब्लम हो गया और इस हार्ट स्टॉप्ड फंक्शनिंग. तो दैट इज कार्डियक. कार्डियोग्राम, इलेक्ट्रॉनिकली प्रोड्यूस्ड रिकॉर्ड ऑफ हार्ट बीट. तो आपने ये देखा होगा कि जो हार्ट बीट होता है इसको कार्डियोग्राम बोलते हैं. इट्स अ रिकॉर्ड ऑफ द हार्ट बीट. और जो मशीन ये रिकॉर्ड करता है उसको कार्डियोग्राफ बोलते हैं. इस मशीन को बोलते हैं कार्डियोग्राम. न्यूरोलॉजिस्ट. न्यूरोलॉजिस्ट कौन है? हु स्पेशलाइजेज इन द नर्वस सिस्टम, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड. इट कम्स फ्रॉम ग्रीक न्यूरोन. न्यूरॉन का मतलब है नर्व. सो ये जो लाइंस आपको दिख रही है इनको नर्व्स बोलते हैं. ऑल दीज नर्व्स आर कनेक्टेड एंड टुगेदर इट्स कॉल्ड द नर्वस सिस्टम. जैसे साइंस में आपने पढ़ा होगा स्कूल में सेंट्रल नर्वस सिस्टम एंड पेरिफेरल नर्वस सिस्टम. ओके, सो दैट्स योर नर्वस सिस्टम. सो नर्वस सिस्टम को लेकर कुछ परेशानी हो, ब्रेन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो, तो यू विल गो टू अ न्यूरोलॉजिस्ट. द फील्ड इज कॉल्ड न्यूरोलॉजी. And the adjective is neurological. Okay. Neuron se kuch words aaye hai. Neuralgia. Neuralgia is a combination of neuron. Neuron matlab nerves. And algos. Algos matlab pain. Matlab nerve pain. Pain caused by damaged or irritated nerves. This condition is called neuralgia.
न्यूराइटिस, न्यूराइटिस का मतलब है इन्फ्लेमेशन ऑफ द नर्व्स. अगेन इन्फ्लेमेशन मतलब इरिटेशन, रेडनेस होगा या पेन होगा, स्वेलिंग होगा, सूजन होगी, तो उसको इन्फ्लेमेशन बोलते हैं. सो व्हेन योर नर्व्स आर इन्फ्लेम्ड, उस कंडीशन को न्यूराइटिस बोलते हैं. न्यूरोसिस, न्यूरॉन प्लस ओसिस. ओसिस का मतलब है एबनॉर्मल डिजीज, समथिंग विच इज नॉट नॉर्मल, जिसमें कुछ प्रॉब्लम हो. ओके, सो उसको न्यूरोसिस बोलते हैं. इट्स अ माइल्ड मेंटल इलनेस. माइल्ड मेंटल इलनेस जैसे डिप्रेशन, एंजाइटी. ओके, यू आर सैड, दुखी हो आप बहुत ज़्यादा, आपको घबराहट हो रही है. ओके, डिप्रेशन, एंजाइटी. हाइपोकॉन्ड्रिया, हाइपोकॉन्ड्रिया का मतलब क्या है? दैट यू आर कम्प्लीटली फाइन बट यू आर इन दिस कॉन्स्टेंट वरी कि नहीं, समथिंग इज रॉन्ग विथ मी, मुझे कुछ तो, आई हैव सम इलनेस, आई हैव अ प्रॉब्लम. इन रियलिटी यू हैव नो प्रॉब्लम, बट यू जस्ट हैव दिस कॉन्स्टेंट फीलिंग, यू हैव दिस फियर कि समथिंग इज रॉन्ग विथ मी. इसको हाइपोकॉन्ड्रिया बोलते हैं. सो दीज आर माइल्ड मेंटल इलनेसेस. सो एनी माइल्ड मेंटल इलनेस इज कॉल्ड न्यूरोसिस. ओके, साइकाइट्रिस्ट, चेक द प्रोनंसिएशन, साइकाइट्रिस्ट. ओके, साइकाइट्रिस्ट. अच्छा, किसी भी लेटर पे ये अगर जो डैश आता है तो उसका प्रोनाउंसिएशन आय होता है, आय. ओके, जैसे ये आय है, इस आय के ऊपर ये डैश नहीं है, तो इस आय को प्रोनाउंस करते हैं ई. ओके, ट्रिस्ट, साइकाइट्रिस्ट, नॉट साइकाइट्राइस्ट. ओके, यहाँ पे ये डैश है इसलिए इसको प्रोनाउंस किया है आय. ओके, साइकाइट्रिस्ट, साइकाइट्रिस्ट. सो ये नोट करो प्रोनाउंसिएशन. इट कम्स फ्रॉम ग्रीक साइकी एंड आयट्रिया. साइकी का मतलब है स्पिरिट, सोल, माइंड, मन, आत्मा. ओके, दैट इज साइकी. एंड आयट्रिया मतलब मेडिकल हीलिंग, हीलिंग ऑफ द माइंड एंड सोल. द फील्ड इज कॉल्ड साइकाइट्री एंड द एडजेक्टिव इज साइकाइट्रिक. ओके, साइकी से ही वर्ड आया है साइकोसिस. साइकी प्लस ओसिस. ओसिस मतलब एबनॉर्मल और डिजीज्ड, अ डिजीज्ड माइंड. ओके, अ डिजीज्ड स्पिरिट, साइकोसिस बोलते हैं. जैसे न्यूरोसिस इज अ माइल्ड मेंटल इलनेस, वैसे ही साइकोसिस इज अ फुल ब्लोन मेंटल डिसऑर्डर. अ फुल ब्लोन मेंटल डिसऑर्डर, जैसे पागलपन, उसको साइकोसिस बोलते हैं. द एडजेक्टिव इज साइकोटिक. तो अ पर्सन हु सफर्स फ्रॉम साइकोसिस इज साइकोटिक, ही इज अ साइकोटिक पेशेंट. मतलब ही हैज अ फुल ब्लोन मेंटल डिसऑर्डर. सो ऐसे अगर बहुत ज़्यादा सीरियस मेंटल प्रॉब्लम हो तो यू विल गो टू अ साइकाइट्रिस्ट. आई होप दिस इज क्लियर. नाउ वी हैव सम मैच द फॉलोइंग. अगेन पॉज द वीडियो, मार्क योर आंसर्स. लेट्स चेक योर आंसर्स नाउ. ऑर्थोपेडिक्स इज जी, ट्रीटमेंट ऑफ स्केलेटल डिफॉर्मिटीज. स्केलेटन, बोन्स से रिलेटेड कुछ हो तो यू गो टू अ ऑर्थोपेडिस्ट, राइट. ऑर्थोडोंटिक्स इज सी, स्ट्रेटनिंग ऑफ टीथ. ओके, ब्रेसेस लगवा देते हैं टू अलाइन योर टीथ. न्यूरालजिया इज आई, नर्व पेन. ओके, न्यूराइटिस इज इन्फ्लेमेशन ऑफ द नर्व्स, रेडनेस, स्वेलिंग, पेन. कार्डियोग्राम इज द रिकॉर्ड ऑफ हार्ट बीट्स. ओके, ये जो हार्ट बीट होते हैं उसको कार्डियोग्राम बोलते हैं. कार्डियोग्राफ इज द मशीन, द इंस्ट्रूमेंट फॉर रिकॉर्डिंग द हार्ट बीट्स, राइट. न्यूरोसिस इज इमोशनल डिस्टर्बेंसेस, माइल्ड मेंटल डिसऑर्डर. इमोशनल डिस्टर्बेंसेस, नॉट वेरी सीरियस. ओके, माइल्ड मेंटल डिसऑर्डर. साइकोसिस, सीरियस मेंटल डिसऑर्डर, मेंटल अनबैलेंस. योर माइंड इज ओनली नॉट बैलेंस्ड. ओके, साइकाइट्री इज ट्रीटमेंट ऑफ मेंटल डिसऑर्डर्स. सो आई होप यू हैव मार्क्ड योर आंसर्स. नोट वेयर यू आर गोइंग रॉन्ग, राइट, एंड मेक द नेसेसरी करेक्शंस. दो तीन बार और देखो वीडियो, एंड स्पेशली द टेबल. टेबल रेफर करोगे तो यू कैन अंडरस्टैंड कि कौन सा डॉक्टर और कौन सा स्पेशलाइजेशन है. सो आई होप दिस सेशन इज क्लियर. आई होप यू ऑल एंजॉयड द सेशन. थैंक यू फॉर वॉचिंग. I'll see you guys in the next video.